हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूं, यदि फ्रेंड आपके फ़ोन का जो आवाज़ है बंद हो गया, आपका कॉल आया या फिर मैसेज आया वो आपको सुनाई नहीं पड़ता, यानी कि आपका जो फ़ोन का आवाज़ है बंद हो चुका है, तो आपको किस तरीके से उसे आपको खोलना है। तो इसके लिए आपको जो सबसे पहले यहाँ पर आपको जो सेटिंग में आ जाना है। तो चलिए हम यहाँ पर जो सेटिंग जो ओपन कर लेते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर सेटिंग ओपन कर लिया, जैसे ही आप अपना सेटिंग ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर देखने के लिए मिल जाता है सर्च सेटिंग्स। इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिखना है वाइब्रेट। चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं वाइब्रेट। इस तरीके से यहाँ पर आपको जो लिख लेना, लिखने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर देखने के लिए मिल जाता है वाइब्रेट फॉर कॉल्स। इस पर आपको जो क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से देखने के लिए मिल जाएगा आपको सारा वॉल्यूम। यहाँ पर आपको 4 वॉल्यूम देखने के लिए मिल जाता है। तो इन्हें आपको बारी बारी से जो फुल पे कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर जो बारी बारी से इन्हें जो सबको जो फुल पे कर देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल भी रहा होगा। यहाँ पर आपका जो आपका रिंग वॉल्यूम है, ये वाला आपका कॉल्स वॉल्यूम है, ये आपका अलार्म वाला वॉल्यूम है और ऊपर वाला आपका जो मीडिया वॉल्यूम है। तो आपको जो सबको यहाँ पर फुल कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर जो सबको ही फुल कर देते हैं। तो जैसे कि मैंने ये वॉल्यूम जो फुल पे कर दिए हैं, ये आपका अलार्म वाला नहीं होता है, ये आपका यहीं पर रहेगा, वो आपका अलार्म सेटिंग से होगा। तो आपको इन्हें कर देना, इससे आपका सारा आवाज़ मैसेज वगैरह आता रहेगा और आपको सुनाई पड़ता रहेगा। और यहाँ पर आपको नीचे देखने के लिए मिल जाता है डू नॉट डिस्टर्ब। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहीं पर आपको देखने के लिए मिल जाता है टर्न ऑफ नाउ। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो आपका डू नॉट डिस्टर्ब था, यानी कि आपका डोंट डिस्टर्ब था, वो आपका यहाँ पर जो बंद हो चुका है, यानी कि ऑफ हो चुका है। तो आपका जो आवाज़ है वो आना स्टार्ट हो जाएगा। इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपना जो आवाज़ शुरू कर सकते हैं। और करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर से भी देखने के लिए मिल जाता है डोंट डिस्टर्ब का। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। आप यहाँ से भी डोंट डिस्टर्ब वाला कर सकते हैं और आवाज़ आपको जो सेटिंग से बढ़ाना है। फिर आपको जो अपने फ़ोन का जो पावर बटन होता है वो आपको दबा लेना है और इस तरीके से यहाँ पर आपको एक बार जो यहाँ पर अपने फ़ोन को जो रिस्टार्ट कर देना। जैसे ही आप अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर देंगे, रीस्टार्ट करने के बाद यदि आपका प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, फिर आपको दोबारा जो सेटिंग में आ जाना है। तो चलिए हम यहाँ पर जो दोबारा अपना जो सेटिंग है वो जो ओपन कर लेते हैं। जैसे आप अपना दोबारा जो सेटिंग ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको सर्च करना है रिसेट। चलिए हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं रिसेट। इस तरीके से आपको सर्च करना है और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है रिसेट ऑप्शंस। इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है इरेज ऑल डाटा फैक्टोरी रिसेट। इस पर आपको जो क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको नीचे देखने के लिए मिल जाता है इरेज ऑल डाटा। इस पर आपको जो क्लिक कर देना। लेकिन इस पर क्लिक करने से पहले मैं आपको बता दूँ, यदि आप ये वाला जो रिसेट लगा देंगे तो आपका जो सारा जो डाटा है, यानी कि आपका फोटो वीडियो जो भी है, आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो आपका जो डिलीट हो जाएगा। तो इससे पहले आपका जो भी कॉन्टैक्ट नंबर है या फिर आपका फोटो वीडियो आपका जो कि ज़्यादा ज़रूरी है या फिर आपका जो पर्सनल है वो आपको किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लेना है। फिर उसी के बाद आपको यहाँ पर जो इरेज ऑल डाटा पर क्लिक करना है। इससे आपका जो सेटिंग है वो ठीक हो जाएगा। यदि आपका सेटिंग जो फिर भी ठीक नहीं होता है तो आपके फ़ोन में कोई वैसा ही प्रॉब्लम है, यानी कि इसका जो पार्ट है वो डैमेज है, फिर आपको जो किसी ना किसी शॉप पर चले जाना। उससे आपका जो पार्ट डैमेज है वो आपको देख लेगा और आपको बता देगा कि आपका जो पार्ट वो डैमेज है, आपका सेटिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो गाइस यही तो सिंपल सा प्रोसेस, जो आवाज़ खोल सकते हैं, यानी कि आपका जो आवाज़ नहीं आ रहा है तो आप इस तरीके से बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। चलिए हम मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।